Welcome to Technical Azrul channel. How to repair a washing machine. Start video. हेलो फ्रेंड्स, हमारी इस वॉशिंग मशीन में जो दिक्कत आ रही है, हम कोई भी कपड़ा डालते हैं तो जो वॉशिंग मशीन रुक जाती है और गटर गटर की आवाज़ करती है। जैसे कि आपको हम बता सकते हैं कि ऐसी दिक्कत में क्या चीज़ खराब है हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। अब हम इसे खोलेंगे, कैसे खोलेंगे इस वॉशिंग मशीन को अब हम आपको बताएंगे। ये वॉशिंग मशीन है LG की। इस वॉशिंग मशीन को अब हम खोलेंगे। ये आप देख सकते हो। इसे खोलने के लिए हमें सबसे पहले हमारा जो हिस्सा बाहर निकलेगा, गियर बॉक्स हमारा जो होता है इसके अंदर होता है नीचे हमारा जो गियर बॉक्स। पहले हम इसके ऊपर का कवर खोलेंगे, पेज खोल के तो हमने इसके पेज खोल लिए हैं और हम इसे ऊपर की तरफ उठाएंगे। पीछे देखिए हमारी जो वायरिंग है, ठीक, ये टाइमर है हमारा। इसे खोलने के लिए हमें सबसे पहले इसकी वायरिंग अलग करनी पड़ेगी। सब हमें जो स्विंग मोटर है इसके अंदर एक नट दिया गया होता है 10 नंबर का, उसे खोलेंगे और हम इसके अंदर की सारी जो वायरिंग अलग करेंगे। सबसे पहले हम इसकी बेल्ट उतारते हैं। हमने इसकी बेल्ट उतार दी है। अब हम इसके जैसा तार वायरिंग खोलेंगे। हमारी वायरिंग है जैसा कि आप देख सकते हो। इसकी वायरिंग को आप नहीं समझ पाओ तो पहले आप फोटो खींच लो कि कौन सा तार किधर है। पहले आप इसका फोटो खींच लेना। जो तार जिसके अंदर लगा है उसी के अंदर लगाना है। काला काले में, लाल लाल के अंदर और पीला पीले में। हम इसका खोल लेते हैं। और इसके ब्रेक भी निकाल लेते हैं। ब्रेक निकालने के लिए सबसे पहले हमें ये ढक्कन ओपन करना पड़ेगा। जो ओपन करते ही हम हमारा जो ढीला हो जाएगा, हमारा ब्रेक भी निकल गया। ठीक है, हमने जो वायरिंग अलग कर ली है। अब हम इसके ऊपर का पार्ट को अलग करेंगे। हमने अलग कर लिया। इसे बाहर निकालेंगे। इसके लिए हम ये सारे पोर्ट्स खोलने पड़ेंगे। ये आप देख सकते हो। ये पेज खोलेंगे। ये हमने भी निकाल दिया। हमारा एक पेज रह गया है इस तरफ का, उसे भी हम खोलेंगे। हमारे सारे पेज खुल चुके हैं। ये देखिए, ये हमारा होता है गियर बॉक्स। ये हमारा पूरा देखिए लीक हो चुका है। ये देखिए इसके अंदर आपको पानी सा दिख रहा होगा, काला काला ये पानी निकलता है जब ये लीक हो जाता है। इसके अंदर ग्रीसिंग होती है, वो ग्रीसिंग हमारी लगता है खत्म हो गई है। हमें इसकी
इसे सही करना बताएंगे कैसे सही करते हैं। ये देखिए आप कैसे हम जिस जगह पे गियर बॉक्स था उस जगह पे कितना काला पानी है। वो हमारा गियर बॉक्स है। अब हम उसे खोलेंगे, उसे कैसे खोलते हैं वो भी बताएंगे आपको। अब हम इसके अंदर का जेब खोलेंगे। सबसे हम इसे खींच लेंगे। बाहर आ चुका है, ये देखिए। इसके अंदर कुछ रबड़ लगी रहती है इसके सपोर्ट के लिए। हमारा ये खुल चुका है, ठीक। अब हम इसको गियर बॉक्स खोलेंगे। 10 नंबर के पेज दिए गए होते हैं। देखिए हमने इसे खोल लिया है गियर बॉक्स के अंदर से। अब हम इसके पेज खोलेंगे, कौन कौन से हैं तो देखेंगे। इधर खांचे दिए गए हैं जो उसके हैं। इसमें प्लास्टिक की बॉडी से दिए हुए हैं, उसमें पेज कैसे हैं हमारे गियर बॉक्स रखेंगे पेज में। ये हमारे पेज है। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अब 5 पेज खोल लिए। अब हमें कुछ नहीं करना है, इसे हिला हिला के हल्के हाथ से हम इसे खींच लेंगे। हमारा गियर बॉक्स बाहर आ जाएगा। अच्छा, हमारा गियर बॉक्स है, इसमें पानी भरा हुआ था, देखिए कैसे टपक रहा है, आप देख सकते हो। अब हम आपको गियर बॉक्स को खोल के दिखाएंगे। गियर बॉक्स के अंदर हमारा क्या निकलेगा। हमारे गियर बॉक्स का क्या, जो हमें पेज दिए 4, 1, 2, 3 पेज दिए गए हैं। इन तीनों पेजों को खोलेंगे। पहले हम आपको दिखाएंगे गियर बॉक्स में हमारे में क्या भरा पड़ा है। कि हमें लॉक दिए गए होते हैं, जैसे हमें घुमाना होता है, नए घुमाते ही हमारा ये पूरा सिस्टम बाहर आ जाएगा। तो देखिए हमारे गियर बॉक्स की पूरी ग्रीसिंग खत्म हो चुकी है और इसके अंदर पानी भरा हुआ है। ये देखिए हमारे गियर बॉक्स में जो हमारे गियर बॉक्स की ग्रीसिंग होती है, ग्रीसिंग खत्म हो गई है। और वो ग्रीसिंग इसलिए खत्म हुई है, हमारा गियर बॉक्स लीक हो गया और उसके अंदर पानी भर गया और जो ग्रीसिंग थी वो पानी मिक्स होके जब पानी बन गई है काला पानी। ये देखिए आप देख सकते हो, देखिए आप देख ही रहे होंगे ये काला पानी। ये हमारा गियर बॉक्स बिल्कुल ऐसा चमक गया है कि नया हो। इतना पानी घुस गया है इसके अंदर कि कुछ पूछो मत। अब हम इसको सही करना बताएंगे आपको, सही कैसे कर सकते हैं। इसलिए हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ठीक। ये देखिए काला पानी, ये देखिए ये हमारा पुराना वाला वो है, इसकी हम ग्रीसिंग करेंगे। लेकिन हमारा जी क्या है, लीक भी हो गया है और इसके जो दांते आप देख रहे होंगे, ये देखिए जो दिख रहा होगा आपको, ये इसके घिस गए हैं और ये भी घिस गए हैं हमारे। तो हम क्या करेंगे, इसकी इसे लगाने की बजाय हम दूसरा नया लगाएंगे। जो हमारा नया गियर बॉक्स है हम इसे लगाएंगे। जो हमारा लीक भी है और दांते भी घिस चुके हैं इसके, तो हम इसमें ग्रीसिंग नहीं करेंगे, हम करेंगे नए वाले बॉक्स में ग्रीसिंग। वैसे तो इसके अंदर ग्रीसिंग आती है, लेकिन हम और ज्यादा कर देंगे। इसके अंदर जितनी ज्यादा ग्रीसिंग होगी उतनी लाइफ बढ़ जाती है, गियर बॉक्स की इतनी लाइफ बढ़ जाएगी। ग्रीसिंग से क्या है कि हमारे जो दांते होते हैं जो घिसेंगे नहीं। तो हम अब इसकी ग्रीसिंग करेंगे। इसे मैं खोल लेता हूँ।
देखिए ये देखिए इसके अंदर हमारी नेक ग्रीसिंग है। अब हम इसे पूरी चकास भर देंगे। जो हमारा ग्रीस का पैकेट है कि हमने इसके अंदर ग्रीसिंग कर दी है बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अब हम इसे पैक कर देंगे। हमने पैक कर दिया। अब हम इसके अंदर पेच कर देंगे इनके अंदर। ये हमारा गियर बॉक्स पैक हो चुका है। ठीक है, अब हम इस गियर बॉक्स को मशीन के अंदर फिट करेंगे। अब हम इसमें गियर बॉक्स फिट करेंगे जी। पहले हम यहाँ से अच्छे से सफा कर लेंगे दोनों चीज़ों को, इसलिए क्योंकि हमारा नेक भी स्पेस ना रह जाए। एक कपड़ा लेते हैं। अब हम इसके अंदर जो छेद दिए गए हैं आप देख रहे होंगे, इनसे मिला के लगाना है और इसे देखना है कि पुली कहाँ रहेगी। कि हमने इसके अंदर छेद से छेद मिला दिए हैं। अब हम इसके अंदर नट कसेंगे। जी हमने इसके अंदर गियर बॉक्स कस दिया है। अब हम इसके अंदर ये लगाएंगे पुली का जो छेद देख रहे हैं आप, ये छेद और ये छेद मिला के हमें घुसेड़ना है इसके अंदर। और दबा देना है। जो हमारी इसके अंदर चली गई है। अब हम इसके अंदर इसका जो नट होता है, नट और बोल्ट, वो कसेंगे। जो हमारा जो नट बोल्ट टाइट जाएगा तो इसलिए हम इसके लिए टॉमी का यूज करेंगे। हम 10 नंबर की टॉमी का यूज करेंगे। तो हमने इसके अंदर पुली भी कस दी है। अब हम इसे पलट के अंदर से फिट करेंगे। इसके अंदर हम इसके बासल लगाएंगे। पहले इसकी एक प्लेट लगाएंगे, फिर इसके बासल लगाएंगे। अब ये प्लेट को लगाएंगे। अब हम इसके अंदर दिए होते हैं पाछे, हमने इसके अंदर कस दिए इसकी प्लेट। अब हम इसे बॉडी के अंदर कसेंगे। अब हम उसे टब को इसके अंदर लगाएंगे। हमारा टब बैठ चुका है पूरा। अब हम इसके अंदर सारे पार्ट्स कसेंगे इसके, जो भी है। ठीक है,
ये ध्यान रखें, आप कभी भी इसके ऊपर ग्रीस लगा होनी चाहिए। इससे क्या है कि हमारी स्मूथली मोटर चलेगी। हम इधर ग्रीस लगाते हैं। हम इसके अंदर ड्रेन का लगाएंगे। हमारा ड्रेन सिस्टम खराब हो गया था। अब हम इसमें पेच कसेंगे। अब हम इसकी वायरिंग करेंगे जैसा हमने करी थी वैसे। जैसा तार है उसी के अंदर कसेंगे। जैसे कि हम ये व्हाइट तार है, व्हाइट को व्हाइट में कसेंगे। देखिए, और जो ग्रे तार है, ग्रे तार को ग्रे में कसेंगे। ये हमारी वायरिंग हो गई है। ये हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे चला के देखेंगे कि ये कैसी वर्क कर रही है। हमारी बिल्कुल ठीक हो चुकी है वॉशिंग मशीन। हम इसको मोटर और चला के दिखाते हैं। Please subscribe channel and share with friends. Thank you for watching.